दोस्तों ऐसे जानवर जो अपनी ही मौत की वजह बनते हैं। सबसे पहले टार्सियर, ये एक ऐसा जानवर है जो खुद ही अपनी जान ले लेता है। दरअसल जब ये स्ट्रेस में होता है तो ये अपने सर को पेड़ पर मारता रहता है जब तक कि ये मर नहीं जाता। नेक्स्ट कछुआ, अगर ये किसी वजह से उल्टा हो जाए तो इसके लिए अपने आप सीधा होना बहुत मुश्किल होता है और अक्सर उल्टा होने पर इन्हें या तो कोई जानवर मार देता है या फिर ये भूख से मर जाते हैं। नेक्स्ट हिरन लड़ते हैं तो उनके सिंग एक दूसरे में फंस जाते हैं और कभी कभी ये इस तरह से फंस जाते हैं कि निकल ही नहीं पाते और ऐसे में दोनों हिरन खाना नहीं खा पाते और भूख से ही मर जाते हैं। नेक्स्ट भेड़, इसके सिंग ही अजीब शेप में बढ़ते हैं जो कि बढ़ते बढ़ते इनके सर में ही घुस जाते हैं। ऐसे खुद के सिंग ही इनकी मौत की वजह बनते हैं।